सास ने फ्रिज से शैम्पू बॉटल उठाई और बोला, वाह, आज मैंगो शेक रेडी है। एक सिप लेते ही उनके मुंह से बबल ट्रेन निकलने लगी। HIC पॉप, HIC पॉप। बहू शौक होकर बोली, मम्मी जी, वो शैम्पू था, समर स्पेशल शेक नहीं। सास के हिक्कप से पूरी किचन फोम डिस्को बन गई और बर्तन स्लाइड करने लगे। पड़ोसी आंटी ने आवाज सुनी और समझी वॉशिंग मशीन फट गई है। तभी सास का एक जायंट बबल फैन की तरफ उड़ा और फैन बबल कैनन बन गया। बहू ने जल्दी से नींबू पानी दिया, पर हिक्कप सब म्यूजिकल रीमिक्स बैन चुके थे। HIC तक धिना दिम। आखिर पता चला शैम्पू बॉटल पर मैंगो का स्टिकर चिपका हुआ था, इसलिए कंफ्यूजन हुआ। दोनों इतना हंसे कि सास बोली, अब से शेक सिर्फ ग्लास में, बॉटल में नहीं। ऐसे फनी ट्विस्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, वरना नेक्स्ट हिक्कप आपके घर आ जाएगा।